हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी को मेरे चैनल की एक और नई वीडियो के अंदर। एंड आज की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं यार 35,000 टू 40,000 रुपीज़ के अंदर आने वाले गेमिंग पीसी बिल्ड के बारे में। अब यार इससे पहले मैं बिल्ड की तरफ आगे जाऊँ, यार हम बहुत क्लोज हैं 1000 सब्सक्राइबर्स के, तो यार प्लीज़ सब्सक्राइब कर लो चैनल को। एंड यार मैं प्लान कर रहा हूँ एक 1000 सब्सक्राइबर्स का Q&A बनाऊँ और यार गिव अवे आ रहा है तुम्हारे लिए। तो यार अगर तुम्हारे कुछ सवाल हैं, कुछ भी पूछने लायक, तो भाई कमेंट सेक्शन में प्लीज़ पूछ लेना, मैं उसे Q&A में ऐड करने की कोशिश करूँगा। तो प्लीज़ यार सब्सक्राइब कर लेना चैनल को, यार तुम लोगों का बहुत सपोर्ट रहेगा। तो जैसे कि मैंने तुम लोगों को बताया यार, आज हम बात करने वाले 35,000 टू 40,000 रुपीज़ का गेमिंग पीसी बिल्ड के बारे में। अब यार ये जो गेमिंग पीसी बिल्ड होने वाले प्रॉपरली गेमिंग की तरफ फोकस होने वाला है। मतलब यहाँ पे जो हमारा मेन मोटिव है वो है गेमिंग, ना कि प्रोडक्टिविटी। तुम इसमें प्रोडक्टिविटी कर पाओगे, बट यहाँ पे यार मतलब जो मेन मोटिव है अपना वो गेमिंग है। एंड अगर तुम लोग प्लान कर रहे थे एक 35,000 टू 40,000 रुपीज़ का लैपटॉप परचेस करने के लिए, तो मेरे हिसाब से लैपटॉप यार एक अच्छी डील बिल्कुल भी नहीं है। एंड तुम लोग अफोर्ड कर सकते हो, तुम मैनेज कर सकते हो एक गेमिंग पीसी, तो तुम्हारे लिए ये बहुत बेहतरीन ऑप्शन होगा। अब यार ये जो पीसी होने वाला है ये 60 FPS पे तुम्हें ईजिली गेमिंग करा देगा, वो भी मैक्सिमम हाई सेटिंग्स पे। तो तुम लोगों को बिल्कुल भी कोई इश्यूज़ नहीं आने वाले। एंड लेटेस्ट ट्रिपल ए टाइटल्स को ये काफ़ी ईजिली प्ले कर पाएगा। अब इस सारे पार्ट्स के लिंक तुम्हें डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो तुम वहाँ से परचेज कर सकते हो। सो यहाँ पे बिना टाइम बात करें, चलो यार आगे वीडियो में शुरू हो जाते हैं। तो यार यहाँ पे जो अपना सबसे पहला पार्ट है ना वो है प्रोसेसर। अब यार प्रोसेसर अपन सिर्फ गेमिंग के लिए फोकस कर रहे हैं, तो गेमिंग के लिए यहाँ पे जो मेरी तरफ से ऑप्शन था वो है कोर i3 इंटेल की तरफ से 9100F। अब यार ये जो प्रोसेसर है ना काफ़ी ज़्यादा डिसेंट प्रोसेसर है यार अपनी प्राइस के हिसाब से। लाइक तुम इस प्रोसेसर को 7500 टू 7700 के बीच में इजीली AMD कंप्यूटर से परचेज कर सकते हो। तुम अगर ऑफलाइन लेने जाते हो तो तुम्हें और सस्ता पड़ जाएगा ये प्रोसेसर। एंड ये प्रोसेसर यार काफ़ी डिसेंट प्रोसेसर है अगर गेमिंग करना चाहते हो तुम। लाइक अगर तुम इसके साथ काफ़ी अच्छा ग्राफिक कार्ड पेयर करते हो तो तुम ईजिली 60 FPS अल्ट्रा सेटिंग्स पर टच कर पाओगे। अब यह इंटेल की तरफ से 9 जनरेशन का सबसे लेटेस्ट प्रोसेसर है। लाइक अभी 9 जनरेशन आए तो उसका सबसे लेटेस्ट प्रोसेसर है। एंड इस प्रोसेसर में और ये है कि ये एक काफ़ी मतलब एक रिफ्रेश वर्जन है कोर i3 8100 का। पर इसमें जो और चीज़ है वो है कि इसके अंदर इंटेल HD ग्राफिक्स जो है वो रिमूव कर दिए गए हैं। लाइक अब तुम्हें इसके अंदर कोई इंटेल HD ग्राफिक्स नहीं मिलते। इसका मतलब तुम्हें डिस्प्ले के लिए एक प्रॉपर डेडिकेटेड GPU पेयर करना पड़ेगा। बाकी उस बात को अगर अलग लें तो ये प्रोसेसर काफ़ी ज़्यादा ऑसम प्रोसेसर है। लाइक तुम्हें इसमें 4 कोर्स 4 थ्रेड मिल जाते हैं, जो कि बेस फ्रीक्वेंसी जाती है 3.6 GHz पे। एंड तुम टर्बो पे जा सकते हो 4.2 GHz पे। 6 MB की लेवल 3 की कैच मिलती है एंड 64 GB तक की रैम को ही सपोर्ट करता है। एंड मेरे हिसाब से काफ़ी ज़्यादा डिसेंट प्रोसेसर है। अगर तुम इस टाइट बजट के अंदर एक अच्छा गेमिंग पीसी बनाना चाहते हो तो मेरे हिसाब से काफ़ी अच्छी डील है, क्योंकि AMD की तरफ से कोई इसका तगड़ा मतलब इतना तगड़ा कोई उनकी तरफ से कोई प्रोसेसर नहीं है। तो मेरे हिसाब से इंटेल की तरफ से ये प्रोसेसर बहुत ही अच्छी डील है अगर तुम गेमिंग करना चाहते हो, और तुम इसकी तरफ डेफिनेटली जा सकते हो। तो यार यहाँ पे जो अपना सेकंड चीज पार्ट आता है ना वो है अपना मदरबोर्ड। अब मदरबोर्ड के लिए जो मैंने मदरबोर्ड चूज़ किया है वो है MSI की तरफ से H310M Pro VH मदरबोर्ड, जो कि तुम्हें 4,500 रुपये से अंदर में अवेलेबल है ईजिली। एंड ये मदरबोर्ड मेरे हिसाब से थोड़ी सी और चॉइस थी। अब ऐसा क्यों है तुम ये जानोगे आगे। तो अब ये जो मदरबोर्ड है ये आउट ऑफ द बॉक्स ही अपने 9 जनरेशन के प्रोसेसर को सपोर्ट करता है। इसका मतलब तुम्हें खुद बायोस अपडेट नहीं करना पड़ेगा। एंड ये काफ़ी ज़्यादा डिसेंट मदरबोर्ड है। बट अब जो सिचुएशन है ना कि मोस्टली बंदे अपने कोर i3 9100F के साथ यार 1 GB का मदरबोर्ड पेयर करते हैं, जिसका लिंक मैं तुम्हें डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। बट मेरे हिसाब से यार ये वाला मदरबोर्ड कुछ थोड़ा ज़्यादा अच्छा था, क्योंकि यार ये कुछ अच्छे फीचर्स को तुम्हें ऑफर करता है जो कि गीगाबाइट वाला नहीं करता। एंड ऊपर से MSI तो है, तो MSI का मेरे को थोड़े से प्रोडक्ट ज़्यादा अच्छे लगते हैं, इसलिए मैंने लिया है। बाकी ये LG1151 सॉकेट को सपोर्ट करता है, जो कि अपना i3 का सॉकेट है। एंड 9 जनरेशन के प्रोसेसर को आउट ऑफ द बॉक्स सपोर्ट करता है। 32 GB की DDR4 तक की तुम रैम लगा सकते हो इस पर। तुम्हें 2 रैम के स्लॉट्स मिल जाते हैं। एंड मैक्सिमम तुम जा सकते हो 2666 मेगाहर्ट्ज़ तक की रैम लगा सकते हो। एंड बाकी तुम्हें सारे बेसिक जितने मदरबोर्ड में पोर्ट्स होते हैं सब इजीली मिल जाएंगे, तो इधर कोई इशू नहीं है। बट यहाँ पे जो मेरे को चीज़ लगी है ना, यहाँ पे तुम्हें 4 USB 3.1 Gen 1 के पोर्ट्स मिल जाते हैं एंड 6 USB 2.0 के पोर्ट्स मिल जाते हैं, जो कि नॉर्मल है, जो कि काफ़ी अच्छी बात है। मतलब यार देखो USB सबसे ज़्यादा होने चाहिए, क्योंकि यार यही ज़रूरी चीज़ है। बाकी ये काफ़ी डिसेंट मदरबोर्ड है इस प्राइस के लिए। एंड तुम डेफिनेटली इसकी तरफ जा सकते हो, तुम्हें बिल्कुल भी डिसअपॉइंट नहीं करेगा। तो यार यहाँ पे जो अपना थर्ड पार्ट आता है वो आता है सबसे मेन बट सबसे ज़रूरी पार्ट यार, ये ग्राफिक कार्ड। और ये हमने जो यहाँ पे ग्राफिक कार्ड चूज़ किया है वो है Asus की तरफ से ROG Strix RX 570 4GB वाला।
अब यह सीधी सीधी बात है, हमने यहाँ पे RX 570 चूज़ किया है। तुम अपनी तरफ से अगर मार्केट में लेने जा रहे हो तो RX 570 4GB वाला कोई भी पसंद कर लो जो तुम्हें प्राइस में सस्ता पड़े। मोस्टली सबकी स्पेसिफिकेशन सेम रहती है तो कोई वहाँ पे इशूज़ नहीं है। बट पर्टिकुलरली एसूस के ROG Strix वाले की बात करें तो ये तुम्हें 13,700 से 13,900 के बीच में इजीली अवेलेबल होगा। ऑफलाइन तुम्हें ज़्यादा सस्ता पड़ जाएगा। एंड ये ग्राफिक कार्ड वन ऑफ द बेस्ट ग्राफिक कार्ड है अगर तुम टाइट बजट पे गेमिंग करना चाहते हो। लाइक RX 570 एक पुराना ग्राफिक कार्ड है, बट ये जो परफॉर्मेंस डिलीवर करता है वो GTX 1060 के क्लोज है। एंड 1050 Ti और ये सब ग्राफिक कार्ड को अगर पीछे छोड़ें तो 1650 से ज़्यादा बेटर परफॉर्मेंस डिलीवर करता है ये। इसी कारण मैंने इस टाइम पे भी RX 570 को चूज़ किया। अब यार इससे पहले तुम ये वाला ग्राफिक कार्ड लेने जाओ ना, मैं यहाँ पे एक चीज़ बताना चाहूँगा। अगर तुम लोग ये ग्राफिक कार्ड सेकेंड हैंड ले लेते हो तो तुम्हें ईजिली ये ग्राफिक कार्ड 10,000 रुपये के अंदर में अवेलेबल मिल जाएगा। मतलब 10,000 से तो काफ़ी अंदर में 8-9 हज़ार के अंदर में मिल जाएगा। एंड उस हिसाब से नहीं बहुत ही ज़्यादा सॉलिड डील होगी। या फिर तुम ऑफलाइन लेने जाते हो तो मेरे हिसाब से ऑफलाइन लेना है तुम्हें ज़्यादा सही रहेगा, क्योंकि ऑफलाइन में यार तुम्हें और सस्ते प्राइसेस मिल जाएंगे। एंड अपने हिसाब से तुम RX 570 दूसरे ब्रांड्स का भी प्रेफर कर सकते हो, चाहे गीगाबाइट का हो, चाहे MSI का हो, चाहे तुम्हें गैलेक्स का मिल जाए, तो तुम अपने हिसाब से किसी का भी ले सकते हो क्योंकि सबकी स्पेसिफिकेशन लगभग सेम है। बस जो तुम्हें ध्यान रखना है कि कम से कम 4GB VRAM के साथ जाना है। अब इस स्पेसिफिकेशन की बात करें तो तुम्हें ये इसकी बेस क्लॉक मिलती है 1300 मेगाहर्ट्ज़ की एंड बूस्ट क्लॉक जाती है 1310 मेगाहर्ट्ज़ की, जो कि मेरे हिसाब से ओके है। एंड मेमोरी क्लॉक इसकी मिलती है तो आपको 7000 मेगाहर्ट्ज़ की, 4GB की GDDR5 की रैम के साथ आता है। एंड 256 बिट का मेमोरी इंटरफेस है इसका, ठीक है। डायरेक्टक्स 12 को आउट ऑफ द बॉक्स सपोर्ट करता है, OpenGL 4.5 को सपोर्ट करता है। तुम्हें 2 DVI पोर्ट मिल जाते हैं, एक HDMI पोर्ट मिल जाता है, एक डिस्प्ले पोर्ट मिल जाता है। एंड काफ़ी अच्छा ग्राफिक कार्ड है अगर तुम टाइट बजट पे गेमिंग करना चाहते हो। एंड तुम बेंचमार्क्स की तरफ देखोगे तो तुम्हें खुद पता चल जाएगा कितनी अच्छी परफॉर्मेंस आउट ऑफ द बॉक्स से डिलीवर करने के लिए कैपेबल है। तो अपना जो अगला कंपोनेंट आता है वो आता है रैम। तो यहाँ पे सीधी सीधी बात है, अगर तुम लोग 16GB अफोर्ड कर सकते हो तो तुम 16GB जाओ, क्योंकि 16GB एक बहुत ही ज़्यादा स्वीट स्पॉट है एंड टोटली फ्यूचर प्रूफ है। बट फॉर करंट सिचुएशन मैं यहाँ पे जा रहा हूँ कोर्सेर वेंजेंस के LPX 8GB की रैम DDR4 2400 मेगाहर्ट्ज़ वाली, जो कि तुम्हें 3,000 रुपये के अंदर में बहुत आसानी से अवेलेबल है। एंड 8GB काफ़ी इनफ है यार गेमिंग कराने के लिए। तुम प्रोडक्टिविटी के काम अगर करना चाहते हो तो मेरे हिसाब से वो भी हो जाएंगे, लेकिन 8GB एक इनफ है यार, ठीक है। अगर तुम 16GB जा सकते हो तो तुम डेफिनेटली जाओ। 2400 मेगाहर्ट्ज़ की रैम बहुत बेहतरीन है, तुम इसके साथ पेयर करोगे काफ़ी अच्छी परफॉर्मेंस मिल जाएगी, तो इट्स अ स्वीट स्पॉट। तो यहाँ पे जो अपना नेक्स्ट कंपोनेंट है ना वो है आती है पावर सप्लाई, क्योंकि यही सबसे ज़रूरी चीज़ है मेरे हिसाब से, क्योंकि यही पूरे सिस्टम को पावर देने वाली है। तो यहाँ पे जो हमने पावर सप्लाई चूज़ करी है वो है कॉर्सेर की तरफ से VS550। सीधी सीधी बात ये है कि भाई हमें जो पावर सप्लाई चाहिए थी वो चाहिए थी मिनिमम 550 वॉट्स की, एंड मैक्सिमम तुम जितनी मर्जी आ सकते हो। बट अभी हम कॉर्सेर की VS550 की तरफ जाते हैं। ये आती है तुम्हें 3,300 रुपीज़ के अंदर में इजीली अवेलेबल है। एंड काफ़ी ज़्यादा डिसेंट पावर सप्लाई है, ये हमारे पूरे सिस्टम को पावर करने के लिए इनफ है। एंड कहीं से ये बॉटल नेक नहीं करने देगी। अगर तुम 650 वॉट चाहते हो तो ले सकते हो। 80+ वाइट सर्टिफाइड है। एंड कॉर्सेर की बहुत ही ज़्यादा फेमस VS सीरीज़ की पावर सप्लाई है, तो तुम्हें इसकी तरफ कोई डाउट करने की ज़रूरत नहीं है। तो अब आती है नेक्स्ट चीज़ स्टोरेज। अब देखो सीधी सीधी बात, 2019 में हम PC बिल्ड कर रहे हैं, इसलिए SSD मस्ट थी। अब SSD में मैंने यहाँ पे चूज़ की है ADATA की अल्टीमेट SU650 120GB की SSD, जिसमें तुम अपनी विंडोज़ इंस्टॉल करोगे और हो सके तो थोड़ी फाइल्स भी स्टोर कर लोगे। बट 120GB इनफ थी। तुम्हें 1400 रुपीज़ के अंदर में अवेलेबल है। अब पहली सवाल आता है कि भाई तूने किंगस्टन A400 क्यों नहीं ली, ADATA की SU650 क्यों लिया। सीधी सीधी बात बताऊँ, मेरे को ADATA की SU650 बहुत पसंद है। मैं इसे पर्सनली बहुत बार यूज़ कर चुका हूँ एंड करंटली मैं यूज़ भी कर रहा हूँ। एंड इसकी परफॉर्मेंस तुम्हें सैमसंग की 860 EVO के क्लोज में मिल जाती है। लाइक बहुत ऑसम रीड राइट स्पीड्स हैं। एंड मेरे हिसाब से किंगस्टन A400 से थोड़ी ज़्यादा बेटर परफॉर्मेंस मिल जाती है उसके रिलेटिवली कम प्राइस में। तो मेरे हिसाब से ये बेस्ट डील थी। तुम ADATA 650 ले सकते हो, SU650 नहीं लेनी तो यार तुम फिर वापस किंगस्टन की तरफ जा ही सकते हो। बाकी मेरे हिसाब से ये रिकमेंडेड है, काफ़ी अच्छी पावर SSD है। ओके, तो अब आती है अपनी हार्ड डिस्क की बारी। तो हार्ड डिस्क में हमने वही अपनी पुरानी फेवरेट और नेशनल हार्ड डिस्क ली है, जो कि है WW 1TB Caviar 1 TB की 7200 RPM की हार्ड ड्राइव है। कुछ भी इसमें और अलग नहीं है, काफ़ी अच्छी हार्ड ड्राइव है एंड काफ़ी ज़्यादा पॉपुलर है एंड काफ़ी पुरानी है, तो तुम्हें इसके बारे में ज़्यादा सोचने की ज़रूरत नहीं है। एंड 1 TB का तो तुम इसमें सारे अपना डेटा स्टोर कर सकते हो एंड फाइल स्टोर कर सकते हो, गेम्स इंस्टॉल कर सकते हो, एंड विच इज़ अ रियली गुड थिंग। ओके, तो यार देखो यहाँ पे ना हमारे सारे कंपोनेंट होते हैं पूरे, और अपना जो बजट जाता है वो जाता है 35,000 कुछ 35,000 के आस पड़ोस में जाता है। अभी भी ना हमारे पास यहाँ पे 5,000 का बजट बच रहा है। अब यार ये मैंने
इसलिए छोड़ दिया है 5000 रुपीज़, क्योंकि देखो यहाँ पे अब मैं तुम्हें एक चीज़ बोलता हूँ, अगर प्राइसेस बढ़ते हैं इस पीसी बिल्ड के पार्ट्स के तो तुम्हारे पास एक हेडरूम रहेगा तो अपना बजट हिलाने के लिए। एंड सेकंड चीज़, अभी मैंने यहाँ पे कोई कैबिनेट इंक्लूड नहीं करा है, तो तुम अगर कैबिनेट अपनी पसंद का कोई भी ले सकते हो। मैं कुछ अपनी तरफ से पसंदीदा कैबिनेट्स का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, तुम वहाँ से कैबिनेट परचेज कर सकते हो। बाकी तुम अपने हिसाब से कोई सा भी कैबिनेट ले सकते हो, इट्स ऑल अपॉन योर बजट। तो यार यहाँ पे ना हमारे सारे पार्ट्स होते हैं पूरे। अब आते हैं अपन बेंचमार्क्स की तरफ। अब यार ये जो पीसी है, ये मैंने जैसा बताया 60 FPS पे इजीली गेम कराने के कैपेबल है, वो भी हाई सेटिंग्स पे। तो एक बार ज़रा तुम बेंचमार्क्स की तरफ नज़र दे दो, फिर आगे बात करते हैं। तो यार बेंचमार्क्स देखने के बाद इतना तो साफ हो गया ना तुम्हें कि बहुत ज़्यादा कैपेबल है। एंड 40,000 रुपीज़ के अंदर में अगर तुम पीसी बिल्ड करना चाहते हो तो ये वन ऑफ द बेस्ट पीसी बिल्ड है। तुम इसकी तरफ डेफिनेटली जा सकते हो बिना किसी सोच के। तो मुझे उम्मीद है तुम लोगों को ये वीडियो पसंद आई। अगर तुम्हें इन्फॉर्मेटिव लगी है और तुम यहाँ तक देख रहे हो तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक दे दो एंड चैनल को सब्सक्राइब कर दो। एंड तुमसे मैं मिलता हूँ किसी और वीडियो के अंदर, तब तक के लिए बाय, पीस आउट।